हाँ जी, हाँ हाँ। कुछ ज़्यादा ही नहीं है क्या पानी? ये तो आए आ रहे जिमें गोवा जाने की तो लोड़ ही नहीं। वेस्टर्न टावर ज्यादा पानी अंदर से आ रहा है। वो आगे क्या उन्होंने बंद करता हो? तो तेरी दुकान का क्या हाल है? अभी देखने चले हैं। जाए जाए।